मेहनतां तो थक्किया ना कदे सौदा कीता नहीं मैं अपने जमीर ना पत्थरां दा सीना पाड़े उग जाऊंगा आपे मैनू लड़ना आउंदा आ। राम राम भाई सारे ने। आज हमारे यहाँ सोनीपत के बदाना गांव में, जहाँ पर हमारे साथ हैं ठेकेदार साहब और वो भाई जिनती काम सिखाया गया। चलो चर्चा करते हैं आज इनसे, कैसे शुरुआत हुई इनकी। जयराम जी की भाई साहब, हितेश दैया भाई साहब। ये भाई साहब हितेश दैया हैं जो ये स्टार्ट कर रहे हैं पोल्ट्री फार्म है। और साथ में है ये ठेकेदार साहब। इनका तो कहना ही क्या है, 2.5-3 किला में तो पहले ही है सिवाना गांव के। और ये भाई हैं अपने सोनीपत के बदाना गांव के। बदाना गांव है ना? हाँ जी। तो आप ये बताइए आपकी शुरुआत कैसे क्या हुई, मतलब बस भाई इसमें थोड़ा क्या सोचिया आपने? गवर्नमेंट जॉब तो मिली नहीं थी। अच्छा। बस इसलिए थोड़ा सा सोचा कि अपना खुद का ही काम किया जाए। तो फिर हमारे पड़ोस में एक फार्म था, उसको देख के थोड़ा इंस्पायर हुए, फार्म बनाया। फिर मतलब कितना खर्चा वगैरह लग जाता है इसमें? इसमें 600 रुपये पर बर्ड लगता है मुर्गी के अंडे आने तक। 600 रुपये पर बर्ड अप्रोक्सीमेटली, मतलब लगभग इसकी। फिर बच्चे वगैरह की सप्लाई कहाँ से? बच्चे की बैंक की कंपनी एक स्काइलार कंपनी है। अच्छा। इनसे बच्चा लो, अपना उसको पालो और केज के अंदर ट्रांसफर करो, उसके बाद अपना अंडा लो। तो ये तो वही है जो ठेकेदार साहब, हाँ, आप जो बच्चे ले अपना बच्चा है आप वाला। कितनी मतलब जमीन में है ये 3000 फुट में है, 70 फुट लंबी और 40 फुट चौड़ी। 40 फुट चौड़ी। 2800 3000। फिर इसकी सप्लाई वगैरह? इसकी सप्लाई वैसे तो उठा लेते हैं आपके नजदीक तो दिल्ली शहर भी है, हम खुद बेच देंगे। खरकोटा शहर है, ज्यादा नहीं है। दिल्ली का एरिया भी लगता है कुछ। दिल्ली का एरिया दैया साहब, अपनी कितनी जमीन है यहाँ पे? यहाँ पे 2 किले हैं भाई। 2 किले हैं। हाँ। तो ये मतलब शुरुआत है, पहले छोटा बनाया है? हाँ, शुरू छोटा बनाया, सीख जाओगे। कुछ पे लोन नहीं हो पाया, जो पास में पूंजी थी वही लगाई है। अच्छा, ये देखिए भाई, नौकरी है नहीं, प्राइवेट बिजनेस कर रहे हैं, अपना पैसा लगा रहे हैं और लोन पास करवाना कितना मुश्किल है। बहुत सी चीजें हैं लेकिन काम के लिए नहीं होता। काम के लिए नहीं होता। ये नुकसान हो गया ट्रैक्टर। तो भाई इनके यहाँ पर 2-2.5 किले तो यहीं पे हैं, आगे बढ़ाएंगे इसको आगे। और जैसे जैसे इनका तजर्बा होता चला जाएगा इस फार्म को और बड़ा कर देंगे। ये देखिए, ये गेहूं की फसल है जिसकी बुआई इन्होंने कर रखी है। ये देखिए।